हमें ऐसी लाइफ चाहिए जो हम रोज सुबह उठें और बोलें कि आज मजा आने वाला है कुछ करने में। क्योंकि उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि हम सबकी जो ब्रेन है ना, बाय डिफॉल्ट बायोलॉजिकली समझा जाए तो मंकी ब्रेन है। मंकी ब्रेन का मतलब समझते हो कि मंकी ब्रेन मतलब चंचल दिमाग, अ माइंड दैट कीप्स थिंकिंग टू मच, easily gets distracted and won't stay calm, शांत नहीं रहता। चंचल दिमाग, monkey brain. Let's see the examples. My monkey brain won't let me sleep at night. Another example, I try to sleep, I try to focus, but मेरा चंचल दिमाग कहाँ जाता है? मेरे फोन की तरफ। Please follow my page, Speak Smart with Parul.